सब्सक्राइब करें हमारे चैनल इंजीनियरिंग इन इजी वे को और क्लियर करें अपना कॉन्सेप्ट, वो भी आसान भाषा में। Hey guys, this is Amar Kumar again back with another video. Today's topic is gas welding. जैसे कि आपको मैंने वेल्डिंग का डिफरेंट टाइप बताया था लास्ट वीडियो में, गैस वेल्डिंग, फ्रिक्शन वेल्डिंग, आर्क वेल्डिंग और बहुत सारे सॉलिड स्टेट वेल्डिंग, बहुत सारा वेल्डिंग आपको बताया था। उसी का हम लोग एक एक करके आज देखेंगे। तो आज का जो मेरा टॉपिक है वो क्या है, गैस वेल्डिंग है। तो गैस वेल्डिंग में क्या क्या होता है, उसका जो बेसिक्स है और जो आपके गेट पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है वो देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। गैस वेल्डिंग में सबसे पहले जानिए कि गैस वेल्डिंग में ऑफ कोर्स यहाँ पे गैस यूज किया जाता है। हीट को जनरेट करने के लिए यहाँ पे गैस का यूज करते हैं। हम लोग गैस का यूज करते हैं। तो इसमें मेनली हम लोग दो गैस का यूज करते हैं। एक होता है एसिटिलीन और दूसरा होता है ऑक्सीजन। ठीक है, ऑक्सीजन एक होता है एसिटिलीन और एक होता है ऑक्सीजन। इसका मेनली ये ब्राउन कलर का जो सिलेंडर का कलर होता है, इसका ब्राउन होता है और इसका शायद ब्लैक होता है, मेरे को ठीक से याद नहीं है इसका, लेकिन कन्फर्म है कि एसिटिलीन का जो बॉक्स का कलर होता है वो ब्राउन होता है। और जो गैस होता है, इसका जो गैस होता है वो इसका ब्लैक होता है। इसका ये ब्राउन होता है और ये ब्लैक होता है। और जो गैस होता है, जो सिलेंडर में गैस रखा जाता है वो 15 बार प्रेशर का रहता है। इसका प्रेशर होता है 15 बार। तो वो जो प्रेशर रखा हुआ, जब भी गैस को रखेगा तो किसी न किसी एक फिक्स प्रेशर पर रखा जाता है। तो प्रेशर कितना होता है, 15 बार प्रेशर पे वो होता है। और इसका शायद 10 या 11 पता नहीं, इसका प्रेशर नहीं पता मेरे को, लेकिन इसको पता है कि 15 बार पे होता है। और इसका जो बॉक्स सिलेंडर का ब्राउन होता है और इसका ब्लैक होता है। मेनली हम लोग ये यूज एसिटिलीन करते हैं यूज और ऑक्सीजन करते हैं। तो ये कैसे हीट जनरेट करता है, इसके लिए दो रिएक्शन इन्वॉल्व होते हैं। तो पहला रिएक्शन क्या है, C2 प्लस H2 प्लस O2। ये रिएक्शन करके बनाता है क्या, CO प्लस H2O प्लस H2 प्लस हीट। क्या एक रिएक्शन ये हुआ, हीट यहाँ से इवॉल्व हुआ। और दूसरा क्या, ये जो CO है ना, ये कार्बन जो मोनोऑक्साइड है, वो जो मेरा एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन बना देता है CO2। और फिर यहाँ पे भी हीट का इवॉल्व, मतलब यहाँ पे भी हीट हो जो इवॉल्व होता है। ठीक है, यहाँ पे कितना होता है, 13.2 किलो जूल होता है। वो दिख रहा है 13.2 किलो जूल होता है। यहाँ पे 22 किलो जूल होता है। ठीक है, 22 किलो जूल होता है। फर्स्ट रिएक्शन क्या होता है कि मेरा जो एसिटिलीन है, C2H2 आपको बताया, एसिटिलीन है वो ऑक्सीजन का रिएक्शन करके कार्बन मोनोऑक्साइड बनाता है और हाइड्रोजन गैस बनाता है। ठीक है, इसको बैलेंस कर लिया जाए, 2CO, इसका 2CO प्लस H2। और यहाँ पे हीट इवॉल्व कितने करता है, 13.2 किलो जूल का हीट वो इवॉल्व करता है वहाँ पे, मतलब वहाँ से हीट निकलता है, लिबरेट होता है। फिर वही जो कार्बन मोनोऑक्साइड है, ये मेरा सिलेंडर का ऑक्सीजन है, ये एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन है। तो यहाँ पे याद रखें कि ये जो ऑक्सीजन है ये एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन है। एटमॉस्फेरिक ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है और हीट यहाँ पे इवॉल्व कितना होता है, 22 किलो जूल। तो चलिए हम लोग इसका फ्लेम का बनाते हैं, कैसा फ्लेम होता है वो देखते हैं। तो फ्लेम देखिए ऐसा होता है। इस टाइप का जो फर्स्ट रिएक्शन होता है वो यहाँ पे होता है। फर्स्ट रिएक्शन के कारण जो फ्लेम बनता है ये वाला बनता है, और सेकंड रिएक्शन के कारण जो फ्लेम बनता है ये वाला बनता है। और यहाँ का टेम्परेचर होता है 2800 डिग्री सेल्सियस। यहाँ का होता है 3000 से 3300 डिग्री सेल्सियस के बीच में होता है। और इसका कलर क्या होता है, व्हाइट होता है। और इसका कलर क्या होता है, ब्लू होता है। ये आपका क्या है, गैस एसिटिलीन ऑक्सीजन का जो नॉर्मल फ्लेम है। नॉर्मल फ्लेम बहुत सारे इसमें फ्लेम होता है, बता रहा हूँ, कार्बोराइजिंग फ्लेम, डीकार्बोराइजिंग। इसके लिए जो नॉर्मल फ्लेम का ऐसा ही होता है। दो फ्लेम होते हैं, एक इसमें एक व्हाइट फ्लेम होता है और एक ब्लू फ्लेम होता है। ब्लू फ्लेम का जो टेम्परेचर होता है 2800 डिग्री सेल्सियस, यहाँ पर होता है 3000 to 3300 डिग्री सेल्सियस। अब आपको एक चीज यहाँ पे समझ में आ रहा हो या फिर आप लोग नोटिस कर रहे होंगे, आपको बताया कि ये जो बाहर वाला फ्लेम बनता है वो सेकेंड वाला रिएक्शन के कारण बनता है।
और लेकिन सेकेंड वाले रिएक्शन में जो हीट है वो 22 किलो जूल हो रहा है, मतलब यहाँ पे तो हीट ज़्यादा है। सेकेंड वाले जो रिएक्शन है उसमें हीट क्या है, हीट ज़्यादा है, लेकिन टेम्परेचर क्या है, कम है। ये तो मेरा जो प्रोसेस उसको तो कंट्राडिक्ट कर रहा है। आपको पता है क्या है, H = mCp/dt, मतलब जो हीट है वो टेम्परेचर के लिए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। मतलब अगर हीट ज़्यादा है तो टेम्परेचर भी ज़्यादा होगा, और हीट कम है तो टेम्परेचर कम होना चाहिए था। लेकिन यहाँ पे देखिए हीट कम इवॉल्व हुआ लेकिन टेम्परेचर ज़्यादा हो गया। तो इसका एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आया हुआ है, आ चुका है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। देखिए यहाँ पे जो हीट इवॉल्व हुआ है, ये जो 22 किलो जो ज़्यादा हीट इवॉल्व हुआ है, लेकिन वो जो डिस्ट्रीब्यूट हुआ हीट का डिस्ट्रीब्यूशन वो लार्ज एरिया में हुआ है। इसका एरिया क्या है, लार्ज हो गया है, इसी कारण जो इसका टेम्परेचर है वो कम बढ़ा है, कम हुआ है। और लेकिन जो यहाँ पे कम ही इवॉल्व हुआ है, बट यहाँ पे जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा है, इसलिए इसलिए एरिया कम है, इसलिए इसका टेम्परेचर ज़्यादा हो गया। तो आपको समझ में आ गया, यहाँ का हीट ज़्यादा होने के बावजूद भी टेम्परेचर कम, यहाँ पे हीट कम है फिर भी टेम्परेचर ज़्यादा। इसका रीजन आपको समझ में आ गया। अब समझ में आता है ये क्या था, नॉर्मल फ्लेम, मतलब कि जहाँ पे एसिटिलीन और ऑक्सीजन का सेम टू सेम मिक्सचर था, मतलब जितना एसिटिलीन लिए थे उतना ही ऑक्सीजन लिए थे। अब सेकेंड में क्या लेते हैं हम लोग, सेकेंड में क्या लेते हैं, कार्बोराइजिंग फ्लेम उसका नाम, मतलब उसमें क्या है ना, कार्बोराइजिंग फ्लेम। पहला फ्लेम कौन सा था, वो नॉर्मल फ्लेम था। सेकेंड में क्या है, कार्बोराइजिंग फ्लेम। कार्बोराइजिंग फ्लेम इसलिए बोलते, इसमें ना एसिटिलीन को हाई लिया था, हाई एसिटिलीन। इसका कुछ यूज है, बहुत कम लिमिटेड यूज है, इसका कुछ उतना यूज नहीं है। इसमें देखिए कैसा, बस फ्लेम को देख लीजिए कैसा होता है। इसमें 3 फ्लेम आ जाएगा, एक ये फ्लेम, एक और एक फ्लेम यहाँ पे आएगा, और एक बड़ा वाला फ्लेम आ जाएगा, एक्स्ट्रा एक फ्लेम आ जाता है। ये क्या होता है, ये वाइट होता है, ये होता है येलो, ये ब्लू, बस इतना ही है। और क्या, जो बाहर वाला तो देखिए ये येलो क्यों है, आपको बता रहा हूँ। कहीं भी अगर आपका येलो कलर आ रहा है इसका मतलब है कि वहाँ पे कोई भी कंप्लीट कंबशन नहीं हुआ। जब भी कहीं भी इनकम्प्लीट कंबशन होता है, वहाँ का जो कलर होता है, उसका फ्लेम का जो कलर होता है वो येलो हो जाएगा। मैं यहाँ के लिए नहीं बता रहा हूँ, कहीं भी आपका अगर फ्लेम का कलर येलो है इसका मतलब वहाँ पे कंप्लीट कंबशन नहीं हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे क्यों कंप्लीट कंबशन नहीं हो रहा है, क्योंकि आपको पता है C2H2 प्लस O2 यहाँ पे CO प्लस H2 बना रहा था। यहाँ पे जितना एसिटिलीन को ऑक्सीजन चाहिए था उतना ऑक्सीजन में प्रोवाइड कर रहा था। इस कारण कोई सारा का सारा जो एसिटिलीन था वो कार्बन मोनोऑक्साइड या फिर बाद में कार्बन डाइऑक्साइड में वो चेंज हो जा रहा था, मतलब इतना इनफ उसको ऑक्सीजन मिल रहा था। लेकिन यहाँ पे हम लोग क्या किए हैं, हाई CO2 दे दिए, मतलब हाई एसिटिलीन दे दिए। मतलब एसिटिलीन का जब अमाउंट ज़्यादा हो जाएगा तो उसको, आपको पता है किसी भी चीज़ को कंबशन होने के लिए, किसी भी चीज़ को जलने के लिए आपको ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे एसिटिलीन बहुत ज़्यादा है, ऑक्सीजन कम है, तो पूरा का पूरा जो एसिटिलीन है वो जल नहीं पाता, वो उसका फुल कंबशन नहीं हो पाता। इससे कुछ कम जो एसिटिलीन है वो इनकम्प्लीट कंबशन होता है। इसके कारण ही मेरे को एक एक्स्ट्रा फ्लेम मिल जाता है। और इस एक्स्ट्रा फ्लेम का कलर कैसा होता है, ब्लू। और इसका जो व्हाइट वाले का जो होता है, इसका ना, इसका टेम्परेचर भी कम जाता है, इसका टेम्परेचर भी लेस देन 3000 हो जाता है। इसका टेम्परेचर भी वहाँ बताया था आपको 3000 to 3300 तक, लेकिन इसका टेम्परेचर यहाँ पे घट के 3000 से भी कम आ जाता है। क्यों, क्योंकि जो ये बहुत सारा टेम्परेचर ना, ये जो एक्स्ट्रा एसिटिलीन है ना उसको ऑक्सीडेशन में चला जाता है। ऑक्सीडेशन करने जो एक्स्ट्रा एसिटिलीन बचा है उसके ऑक्सीडेशन में खर्च हो जाता है। इसके कारण जो ये जो इसका जो फ्लेम का है, जो इनर सबसे इनर फ्लेम है, उसका टेम्परेचर 3000 से भी कम हो जाता है। अब एक और क्या है, एक अगर यहाँ पे तो आप क्या किए, हाई एसिटिलीन, एक और फ्लेम क्या आएगा, उसमें डिफिशियंसी हो जाएगा एसिटिलीन का, मतलब कि लो एसिटिलीन। उसमें कैसा फ्लेम बनेगा, देखिए उसमें कैसा बनेगा, ऐसा बनेगा। इसमें भी सेम ऐसा बनेगा, लेकिन क्या होगा, ये वाइट है, ये ब्लू है। लेकिन यहाँ पे क्या होगा ना, इसका टेम्परेचर बढ़ जाएगा, ये हो जाएगा 3300 to 3500 डिग्री सेल्सियस
क्यों यहाँ पे बढ़ गया? सबसे पहले तो एक बताइए, टेम्परेचर यहाँ पे बहुत ज्यादा हाई हो जाता है। इनर फ्लेम का जो टेम्परेचर है वो बहुत ज्यादा हाई हो जाता है। क्यों? क्योंकि जो यहाँ पे मेरा एसिटिलीन का डेफिशिएंसी है, मतलब कम अमाउंट ऑफ एसिटिलीन है यहाँ पे, तो कम अमाउंट ऑफ एसिटिलीन है तो यहाँ पे कम हीट जरूरत होगा उसका ऑक्सीडेशन के लिए। आपको इसके पहले वाले में क्या हुआ था कि वो अंदर वाले का टेम्परेचर कम हो गया था। क्यों? क्योंकि जो इसका हीट था वो उसके ऑक्सीडेशन में खर्च हो जा रहा था। लेकिन इसमें कोई एसिटिलीन का कम है, वहाँ ऑक्सीडेशन के लिए कम हीट चाहिए, तो जितना का सारा जो हीट यहाँ पे जो इवॉल्व हुआ था, जो रिएक्शन बताया था, वो सारा का सारा इसका टेम्परेचर बढ़ाने में ही चला जाता है। इसका यहाँ का टेम्परेचर बढ़ जाता है। और एक चीज और, जब भी डीकार्बोनाइजिंग जब भी हम लोग ऑक्सीजन यहाँ पे हाई ऑक्सीजन रहता है, याद रखिएगा थर्ड फ्लेम में हाई ऑक्सीजन रहता है। यहाँ पे जब भी हाई ऑक्सीजन रहेगा तो जब भी हम लोग जहाँ पे वेल्डिंग करेंगे वहाँ पे बबल का फॉर्मेशन होगा। बबल फॉर्मेशन याद रखिएगा, ये सब पॉइंट में लिख रहा हूँ क्योंकि ये क्वेश्चन डायरेक्ट आपका आ सकता है। बबल फॉर्मेशन होता है, ठीक है। जब भी हम लोग हाई ऑक्सीजन लेंगे, ऑफ कोर्स जहाँ पे हाई ऑक्सीजन है तो वहाँ पे अंदर जाएगा तो वो बबल फॉर्म होता है। जो जहाँ पे मैं अगर वेल्डिंग कर रहा हूँ यहाँ पे बबल फॉर्म होगा, इसी कारण ही, ठीक है। और एक इसमें क्या है, अगर जिस सरफेस हम लोग सरफेस विल गेट ऑक्सीडाइज्ड, अब समझे, क्योंकि कुछ बहुत सारा जो एक्स्ट्रा ऑक्सीजन है वो बचा रहेगा। एक्स्ट्रा ऑक्सीजन क्या होगा, वो सरफेस, जिस सरफेस पे हम लोग करेंगे वेल्डिंग उस सरफेस का रिएक्शन करेगा और रिएक्शन करके वो क्या ऑक्सीडाइज हो जाएगा, वो सरफेस क्या ऑक्सीडाइज हो जाएगा। आपको पता, जब भी सरफेस ऑक्सीडाइज होता है फिर वो क्या हो जाता है, ब्रिटल हो जाएगा। सो सरफेस बिकम क्या, बिकम ब्रिटल। तो याद रखिए ये सब पॉइंट है, सरफेस क्या हो जाता है, ब्रिटल हो जाता है, ठीक है। अब इसका एक यूज है, बहुत ही भारी यूज है इसका तो आपको बताया कि पहला बबल फॉर्मेशन हो जाता है, इसका ये भी घाटा है। सरफेस ऑक्सीडाइज होता है, ब्रिटल हो जाता है, ये भी आपका घाटा ही है। लेकिन इसका फायदा क्या है, इसका फायदा है इट इज यूज्ड फॉर CU और CU अलॉय, कोई भी CU और CU अलॉय एंड कास्ट आयरन। कास्ट आयरन का कास्ट आयरन को वेल्डिंग करने के लिए हम लोग हाई ऑक्सीजन वाले फ्लेम का ही यूज करते हैं। क्यों यूज करते हैं, आपको बताया था लास्ट वीडियो में, आप देखेंगे ज्वाइनिंग प्रोसेस का जो लास्ट वीडियो जो वेल्डिंग का बताया था उसमें बताया था कि कास्ट आयरन में, जैसे कास्ट आयरन में जहाँ पे हम लोग हीट देते हैं उसमें कास्ट आयरन में बहुत ही ज्यादा अमाउंट ऑफ कार्बन होता है। तो कार्बन होता है जहाँ पे हम लोग हीट करते हैं वहाँ पे वो जमा हो जाता है कार्बन। जैसे कि आपको फिगर में ही दिखा देता हूँ, ज्यादा क्लियर होगा। इसको मैं मिटा रहा हूँ, ठीक है। क्या होगा देखिए, जैसे क्या होता था, आपको लास्ट में जल्दी से मैं रिवीजन करा दे रहा हूँ, आपको तो पता ही होगा। जैसे कि यहाँ पे मैं वेल्डिंग कर रहा हूँ, यहाँ पे वेल्डिंग जैसे ही यहाँ पे हीट दूंगा, हीट यहाँ पे दे रहा हूँ, तो क्या होगा, यहाँ पे कार्बन है, सब कार्बन यहाँ उठ के यहाँ पे आ जाएगा, सारा कार्बन यहाँ पे आता है। यहाँ पे क्या होता है, सब आके जमा हो जाता है, ठीक है। और जहां जैसे ही ज्यादा कार्बन जमा होता है तो यहाँ पे आपको सरफेस क्या ब्रिटल हो जाता था। ये सब आपको बताने का जरूरत नहीं है, तो बहुत ही ज्यादा हार्ड होता था, इस कारण ब्रिटल हो जाता था। तो अब क्या करते हैं हम लोग, इस लास्ट वीडियो में देख लीजिएगा, आपको ज्यादा समझ में नहीं आ रहा तो गर्म करने में क्या होता था, सारा का सारा कार्बन आके यहाँ पे जमा हो जाता था। अब हम लोग क्या कर रहे हैं कि ज्यादा, आपको पता है कि इसमें क्या था, हाई O2 था, ऑक्सीजन का अमाउंट ज्यादा था, एसिटिलीन से ज्यादा, मतलब एक्स्ट्रा ऑक्सीजन बच जा रहा था। तो वही जो एक्स्ट्रा ऑक्सीजन है ना, वो इस कार्बन के साथ रिएक्शन करके CO2 बना के बाहर कर दे रहा है। ये क्या हो रहा है, CO2 बना के बाहर कर दे रहा है। तो जो यहाँ पे डिसोसिएशन हुआ था कार्बन का वो कम हो रहा है। तो जैसे ही डिसोसिएशन कम हो रहा है, मतलब जो मेरा ब्रिटलनेस है वो कम हो रहा है। तो मेरा जो यहाँ पे जो हार्ड हो रहा था, जो ब्रिटल, जो मेरा प्रॉब्लम आ रहा था, वो प्रॉब्लम क्या हो रहा है, सॉल्व हो रहा है। क्योंकि यहाँ पे जितना भी कार्बन डिसोसिएट हो रहा है वो कार्बन डाइऑक्साइड बन के ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करके बाहर चला जाता है। तो इसका यही फायदा है। अब लास्ट में इसका गैस वेल्डिंग का एक लास्ट चीज क्या देखते हैं, एडवांटेज देख लेते हैं। क्या है एडवांटेज में, कुछ नहीं है, बहुत ही चीप होता है, इट्स वेरी चीप लिख लेते हैं यहाँ पे। एडवांटेज में क्या है, चीप, और इसके लिए कोई भी स्किल्ड, पूरा हाईली स्किल्ड लेबर का जरूरत नहीं है। तो स्किल्ड पर्सन का जरूरत भी, स्किल्ड पर्सन का, नो नीड ऑफ स्किल्ड पर्सन, नो नीड ऑफ स्किल्ड पर्सन। और फिर क्या है, डिसएडवांटेज क्या है,
डिसएडवांटेज इसका यही है कि जहां पे हम लोग वेल्डिंग करते हैं ना, वो एरिया बहुत ज्यादा होता है, हीट इफेक्टेड एरिया। तो जहाँ का अगर मेरे को यहाँ पे वेल्डिंग करना है, यहाँ पे तो ऐसा नहीं कि बस इतना ही एरिया वो कवर करेगा, बहुत ज्यादा एरिया ये कवर करता है। हीट से जो अफेक्टेड एरिया होता है वो बहुत ज्यादा है, मतलब हाई हीट अफेक्टेड एरिया। ठीक है, यही इसका क्या है, डिसएडवांटेज है। ये क्या था आपका एडवांटेज था, यही था आपका गैस वेल्डिंग। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा गैस वेल्डिंग का बेसिक जो अभी जो मेन जो पॉइंट था वो मैं क्लियर किया हूँ। जो क्वेश्चन है मैं सारा को एक एक करके मैं डील कर रहा हूँ, और लास्ट में जो क्वेश्चन आएगा मैं लास्ट में क्वेश्चन करूंगा। उससे क्या होगा कि इसमें क्या क्वेश्चन ज्यादा कुछ ये सब थ्योरी पार्ट ही आता है, जो आपका जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है वो आर्क वेल्डिंग से आएगा ज्यादा करके। तो ठीक है, आज की वीडियो में बस इतना ही। आई थिंक आपको समझ में आ गया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, थैंक यू वेरी मच।